Hello students, welcome to RG Studio. My name is Rahul, I am a teacher. In this video, I am going to give information regarding 15 very important multiple choice questions for the preparation of entrance exam for Master of Public Health MPH and for Hospital Management MHA, for Common University Intern Test UTPG, for Common University Intern Test UTPG. Registration has started and the last date for online registration is for Common University Entrance Test UTPG 2024 is 24th of January 2024 and entrance exam will be in March 2024. So this video is very useful for various university and institutes MPH and MHA entrance exams like Common University Entrance Test UTPG, AIIMS Raipur, AIIMS Jodhpur, AIIMS Rishikesh, PGI, MER, Chandigarh, TISS, Mumbai, JIPMER, Pondicherry, IIPH, NIMHANS, Bangalore, JNU, Hyderabad University, ICMR, Bhubaneswar, Pune University, Lucknow University, Rajiv Gandhi Health University, Kalonji Narayana University of Health Sciences and for all other university and institutes which conducts MPH and MHA entrance exams and students who are preparing for various university and institutes, Master of Public Health, Master of Hospital Administration and other competitive exams, and for this if they want online or offline coaching and want important questions PDF notes, they can WhatsApp on 9411513974. So for important questions PDF notes and online or offline coaching, WhatsApp number is 9411513974, and for the preparation of competitive exams there is a WhatsApp group which link you will get in description box. Kindly subscribe to the channel so that you can get the information for important videos and get the information for various admissions and jobs. So here first question is, the Swelling Index is used for the quality assessment of which of the following? The Swelling Index is used for the quality assessment of which of the following? Option A, air. Option B, water. Option C, soil. Option D, noise. Correct answer is option A, air. The Swelling Index is used for the quality assessment of air. So the Swelling Index used for the quality assessment of air. Next question is, herd immunity is not observed in. Herd immunity is not observed in. Option A, polio. Option B, tetanus. Option C, measles. Option D, diphtheria. Correct answer is option B, tetanus. Herd immunity is not observed in tetanus. So correct answer is option B. Herd immunity is not observed in tetanus. And herd immunity is observed in polio, measles and diphtheria. So here question is, herd immunity is not observed in. Correct answer is tetanus. Next question is, 2000 people were affected following the disaster. Which would be the appropriate triage color for a patient who only got his arm broken? Here question is, 2000 people were affected following the disaster. Which would be the appropriate triage color for a patient who only got his arm broken? Option A, red. Option B, green. Option C, yellow. Option D, black. Correct answer is option B, green. So here question is, 2000 people were affected following the disaster. So correct answer is green. So green color would be the appropriate triage color for a patient who only got his arm broken. Next question is, which of the following is not an indicator for calculating global hunger index? Which of the following is not an indicator for calculating global hunger index? Option A, undernourishment. Option B, child wasting. Option C, under 5 mortality. Option D, maternal mortality. Correct answer is option D, maternal mortality. So maternal mortality is not an indicator for calculating global hunger index. And option A, B and C are correct for the indicator for calculating hunger index, that is undernourishment, child wasting, under 5 mortality. These are the indicator for calculating global hunger index. Next question is, expired or discarded medicine should be discarded in. Expired or discarded medicine should be discarded in. Option A, red colored bin. Option B, yellow colored bin.
ऑप्शन सी व्हाइट कलर्ड बिन, ऑप्शन डी ब्लैक कलर्ड बिन। करेक्ट आंसर इज ऑप्शन बी येलो कलर्ड बिन। एक्सपायर्ड और डिस्कार्डेड मेडिसिन शुड बी डिस्कार्डेड इन, करेक्ट आंसर इज येलो कलर्ड बिन। सो एक्सपायर्ड और डिस्कार्डेड मेडिसिन शुड बी डिस्कार्डेड इन येलो कलर्ड बिन। नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज द करेक्ट सिक्वेंस ऑफ द डिजास्टर मैनेजमेंट साइकिल। विच ऑफ द फॉलोइंग इज द करेक्ट सिक्वेंस ऑफ द डिजास्टर मैनेजमेंट साइकिल। ऑप्शन ए डिजास्टर रिस्पॉन्स मिटिगेशन प्रिपेयर्डनेस, ऑप्शन बी डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस मिटिगेशन रिस्पॉन्स, ऑप्शन सी डिजास्टर रिस्पॉन्स प्रिपेयर्डनेस मिटिगेशन, ऑप्शन डी डिजास्टर मिटिगेशन रिस्पॉन्स प्रिपेयर्डनेस। करेक्ट आंसर इज ऑप्शन ए डिजास्टर रिस्पॉन्स मिटिगेशन प्रिपेयर्डनेस। हेयर क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज द करेक्ट सिक्वेंस ऑफ द डिजास्टर मैनेजमेंट साइकिल। सो करेक्ट आंसर इज डिजास्टर रेस्पॉन्स मिटिगेशन प्रिपेयर्डनेस। तो दिस इज द करेक्ट सिक्वेंस फॉर द डिजास्टर मैनेजमेंट साइकिल। सो डिजास्टर रेस्पॉन्स मिटिगेशन प्रिपेयर्डनेस, दिस इज द करेक्ट सिक्वेंस ऑफ द डिजास्टर मैनेजमेंट साइकिल। नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज द करेक्ट पेयर ऑफ काउजेटिंग एजेंट्स एंड डिसीज। विच ऑफ द फॉलोइंग इज द करेक्ट पेयर ऑफ काउजेटिव एजेंट्स एंड डिसीज। ऑप्शन ए कोल्ड डस्ट हे फीवर, ऑप्शन बी केन फाइबर सिडेरोसिस, ऑप्शन सी कॉटन डस्ट बिसिनोसिस, ऑप्शन डी हे डस्ट एंथ्राकोसिस। करेक्ट आंसर इज ऑप्शन सी कॉटन डस्ट बिसिनोसिस। हेयर क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज द करेक्ट पेयर ऑफ काजेटिव एजेंट्स एंड डिसीज। तो करेक्ट आंसर इज ऑप्शन सी डेट इज कॉटन डस्ट बिसिनोसिस। कॉटन डस्ट बिसिनोसिस इज द करेक्ट पेयर ऑफ काजेटिव एजेंट्स एंड डिसीज। सो कॉटन डस्ट बिसिनोसिस इज द करेक्ट पेयर ऑफ काजेटिव एजेंट्स एंड डिसीज। नेक्स्ट क्वेश्चन इज द साइंस विच एम्स टू इम्प्रूव द जेनेटिक एंडोमेंट ऑफ द ह्यूमन पॉपुलेशन इज कॉल्ड। द साइंस विच एम्स टू इम्प्रूव द जेनेटिक एंडोमेंट ऑफ द ह्यूमन पॉपुलेशन इज कॉल्ड। ऑप्शन ए यूजेनिक्स, ऑप्शन बी यूथेनिक्स, ऑप्शन सी सोशल जेनेटिक्स, ऑप्शन डी जेनेटिक काउंसलिंग। करेक्ट आंसर इज ऑप्शन ए यूजेनिक्स। सो हेयर क्वेश्चन इज द साइंस विच एम्स टू इम्प्रूव द जेनेटिक एंडोमेंट ऑफ द ह्यूमन पॉपुलेशन इज कॉल्ड। करेक्ट आंसर इज यूजेनिक्स। सो द साइंस विच एम्स टू इम्प्रूव द जेनेटिक एंडोमेंट ऑफ द ह्यूमन पॉपुलेशन इज कॉल्ड यूजेनिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज द बेस्ट सोर्स ऑफ बर्थ एंड डेथ डाटा इन द कंट्री। विच ऑफ द फॉलोइंग इज द बेस्ट सोर्स ऑफ बर्थ एंड डेथ डाटा इन द कंट्री। ऑप्शन ए सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम, ऑप्शन बी सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम, ऑप्शन सी सेंसस, ऑप्शन डी हॉस्पिटल रिकॉर्ड्स। करेक्ट आंसर इज ऑप्शन बी सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम। हेयर क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज द बेस्ट सोर्स ऑफ बर्थ एंड डेथ डाटा इन द कंट्री। करेक्ट आंसर इज सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम। सो सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम इज द बेस्ट सोर्स ऑफ बर्थ एंड डेथ डाटा इन द कंट्री। नेक्स्ट क्वेश्चन इज फॉलो अप ऑफ मल्टी बैसिलरी लेप्रेसी केसेस शुड बी डन फॉर अ पीरियड ऑफ 10 ईयर्स आफ्टर कंप्लीशन ऑफ थेरेपी। फॉलो अप ऑफ मल्टी बैसिलरी लेप्रेसी केसेस शुड बी डन फॉर अ पीरियड ऑफ 10 ईयर्स आफ्टर कंप्लीशन ऑफ थेरेपी। ऑप्शन ए 6 months, ऑप्शन बी 1 year, ऑप्शन सी 2 years, ऑप्शन डी 5 years। करेक्ट आंसर इज ऑप्शन डी 5 years। हेयर क्वेश्चन इज फॉलो अप ऑफ मल्टी बैसिलरी लेप्रेसी केसेस शुड बी डन फॉर अ पीरियड ऑफ, तो करेक्ट आंसर इज 5 years आफ्टर कंप्लीशन ऑफ थेरेपी। सो फॉलो अप ऑफ मल्टी बैसिलरी लेप्रेसी केसेस शुड बी डन फॉर अ पीरियड ऑफ 5 years आफ्टर कंप्लीशन ऑफ थेरेपी। नेक्स्ट क्वेश्चन अटैक रेट, ऑप्शन ए सिग्निफाइज लेथलिटी ऑफ द डिसीज, ऑप्शन बी इज एन इंसिडेंस रेट, ऑप्शन सी इज एन प्रिवेलेंस रेट, ऑप्शन डी डिपेंड्स ऑन इंक्यूबेशन पीरियड ऑफ डिसीज। करेक्ट आंसर इज ऑप्शन बी इज एन इंसिडेंस रेट। सो अटैक रेट इज एन इंसिडेंस रेट, अटैक रेट इज एन इंसिडेंस रेट, ऑप्शन बी इज करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन इज द नंबर ऑफ एलिजिबल कपल्स पर 1000 पीपल इन इंडिया विल बी
द नंबर ऑफ एलिजिबल कपल्स पर 1000 पीपल इन इंडिया विल बी ऑप्शन ए 100 टू 120, ऑप्शन बी 125 टू 145, ऑप्शन सी 150 टू 180, ऑप्शन डी 210 टू 230. करेक्ट आंसर इज ऑप्शन सी 150 टू 180. द नंबर ऑफ एलिजिबल कपल्स पर 1000 पीपल इन इंडिया विल बी, करेक्ट आंसर इज ऑप्शन सी 150 टू 180. सो 150 टू 180 विल बी द नंबर ऑफ एलिजिबल कपल्स पर 1000 पीपल इन इंडिया. नेक्स्ट क्वेश्चन इज नेट प्रोटीन यूटिलाइजेशन वैल्यू ऑफ एग इज, नेट प्रोटीन यूटिलाइजेशन वैल्यू ऑफ एग इज ऑप्शन ए 50, ऑप्शन बी 75, ऑप्शन सी 80, ऑप्शन डी 100. करेक्ट आंसर इज ऑप्शन डी 100. नेट प्रोटीन यूटिलाइजेशन वैल्यू ऑफ एग इज, करेक्ट आंसर इज 100. सो नेट प्रोटीन यूटिलाइजेशन वैल्यू ऑफ एग इज 100. नेक्स्ट क्वेश्चन इज डेंटल कैरीज इज अ न्यूट्रिशनल रिलेटेड कंडीशन विच रिजल्ट्स फ्रॉम, डेंटल कैरीज इज अ न्यूट्रिशनल रिलेटेड कंडीशन विच रिजल्ट्स फ्रॉम, ऑप्शन ए डिफिशियंसी ऑफ फ्लोरीन इन ड्रिंकिंग वाटर, ऑप्शन बी एसेस फ्लोरीन इन वाटर, ऑप्शन सी एसेस नाइट्रेट्स इन वाटर, ऑप्शन डी डिफिशियंसी ऑफ क्लोराइड्स इन वाटर. करेक्ट आंसर इज ऑप्शन ए डिफिशियंसी ऑफ फ्लोरीन इन ड्रिंकिंग वाटर. सो डेंटल कैरीज इज अ न्यूट्रिशनल रिलेटेड कंडीशन विच रिजल्ट्स फ्रॉम, करेक्ट आंसर इज डिफिशियंसी ऑफ फ्लोरीन इन ड्रिंकिंग वाटर. सो डेंटल कैरीज इज अ न्यूट्रिशनल रिलेटेड कंडीशन विच रिजल्ट्स फ्रॉम डिफिशियंसी ऑफ फ्लोरीन इन ड्रिंकिंग वाटर. नेक्स्ट क्वेश्चन इज द बॉडी वेट ऑफ अ रेफरेंस इंडियन एडल्ट मैन इज, द बॉडी वेट ऑफ अ रेफरेंस इंडियन एडल्ट मैन इज ऑप्शन ए 50 किलोग्राम, ऑप्शन बी 55 किलोग्राम, ऑप्शन सी 60 किलोग्राम, ऑप्शन डी 65 किलोग्राम. करेक्ट आंसर इज ऑप्शन डी 65 किलोग्राम. द बॉडी वेट ऑफ अ रेफरेंस इंडियन एडल्ट इज, एडल्ट मैन इज, करेक्ट आंसर इज 65 किलोग्राम. सो दिस इज अ वेरी यूजफुल एंड वेरी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन. द बॉडी वेट ऑफ अ रेफरेंस इंडियन एडल्ट मैन इज 65 किलोग्राम. सो इन दिस वीडियो इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग 15 वेरी इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैज बीन गिवन फॉर द प्रिपरेशन ऑफ एंट्रेंस एग्जाम फॉर MPH एंड MHA फॉर वेरियस यूनिवर्सिटी एंड इंस्टीट्यूट्स लाइक कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट, UET, PG, एम्स ऋषिकेश, एम्स रायपुर, एम्स जोधपुर, PGIMER चंडीगढ़, TISS मुंबई, जिपमेर पांडुचेरी, IIPH निमांस बेंगलोर, JNU हैदराबाद यूनिवर्सिटी, पुणे यूनिवर्सिटी, लखनऊ यूनिवर्सिटी, राजीव गांधी हेल्थ यूनिवर्सिटी, कालोजी नारायण यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज एंड फॉर ऑल अदर यूनिवर्सिटी एंड इंस्टीट्यूट्स विच कंडक्ट्स मास्टर ऑफ पब्लिक हेल्थ एंड मास्टर ऑफ हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन एंट्रेंस एग्जाम्स एंड स्टूडेंट्स हु आर प्रिपेयरिंग फॉर वेरियस यूनिवर्सिटी एंड इंस्टीट्यूट्स MPH, MHA एंड अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स एंड फॉर दिस इफ दे वॉन्ट ऑनलाइन और ऑफलाइन कोचिंग एंड वॉन्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन PDF नोट्स they can WhatsApp on 9411513974 and for the preparation of competitive exams there is a WhatsApp group which link you will get in description box. Kindly subscribe to the channel so that you can get the information for important videos and get the information for various admissions and jobs. Thanks for watching this video.